हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आप सभी बहुत अच्छे से एग्जाम्स भी दिए होंगे। आप लोग सीआरपीएफ एचसीएफ कांस्टेबल का एग्जाम जो भी भाई और जो भी सिस्टर लोग एग्जाम दिए वो लोग कट ऑफ का वेट कर रहे होंगे कि कितना कट ऑफ जा सकता है, तो उसके बाद हम टाइपिंग स्टार्ट करें। तो ये आप लोग थोड़ा देख सकते हैं कि मैं आप लोग के अकॉर्डिंग थोड़ा कट ऑफ लेके आऊँ। मैंने ग्राउंड रिपोर्ट यानी एक एक बच्चे से एनालिसिस भी किया है कि कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं और किस प्रकार के क्वेश्चन आ रहे थे, कैसे कैसे। सबसे मैं चीज आपको बता दूं, जो आपके मैथ के टॉपिक से वो बहुत ही टफ आ रहे थे। मैंने भी एग्जाम्स दिया है आपको के जानकारी के लिए, और जो भी भाई और जो भी लोगों ने से मैंने एनालिसिस किया है वो सभी स्टूडेंट यही बता रहे थे कि सबसे टफ जो था वो क्या था, मैथ ही था। मैथ सबसे टफ बता रहे थे। अब मैं बात बता दूं कितना क्वेश्चन सब लोगों ने अटेम्प्ट किया है ग्राउंड रिपोर्ट के अकॉर्डिंग। अधिकतर बच्चे मुझे क्या बताएं, 65 से 70, 65 से 70%, 65 से 70 क्वेश्चन अधिकतर बच्चे यही स्कोर बताएं कि 65 और 70 यानी 70 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, क्योंकि समय का बहुत मैनेजमेंट था, बहुत समय कम पड़ रहा था बच्चों को करने के लिए। तो इसके अकॉर्डिंग क्या कट ऑफ हो सकता है, इसके बारे में जानकारी आपको देना चाहता हूं मित्रों। देखिए, जो यूआरएल जनरल की कट ऑफ होगी वो कितनी जाएगी लगभग, ये मैं कंफर्म नहीं बता रहा हूँ, अपने ग्राउंड रिपोर्ट के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ कि जैसे आप लोगों ने मुझे इंफॉर्मेशन मैंने एनालिसिस करवाते समय जो बच्चों ने मुझे बताया उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ कि आप टाइपिंग करना स्टार्ट कर सकते हैं अगर आपका इतना नंबर है तो। देखिए कैसे, जनरल की कट ऑफ जो है वो 65 से 72 हो सकती है। 65 अगर है और 72 है तो आप क्या कर सकते हैं, टाइपिंग करना स्टार्ट कर सकते हैं। ओबीसी की जो है वो 62 से 65। वहीं पे अगर हम बात कर लें ईडब्ल्यूएस की, ईडब्ल्यूएस का क्या हो सकता है 55 से 60। एससी की क्या होगा, एससी का जो है 60 से 62 हो सकता है। एसटी का 52 से 55 हो सकता है। ये तो था मेल कैंडिडेट। अब फीमेल यानी जो लड़की हैं, गर्ल्स हैं, उनकी बात कर लेते हैं। उनकी जनरल है वो 60 से 67, और ओबीसी जो है 58 से 60, और जो ईडब्ल्यूएस वाले जो हैं वो 50 से 55, उसके बाद एससी वाले 56 से 60, उसके बाद एसटी 45 से 50। तो ये था मेरे अकॉर्डिंग, यानी कि जो ग्राउंड रिपोर्ट मैंने एनालिसिस करवाया उसके अकॉर्डिंग ये हो सकता है कट ऑफ। और मेरे घर से कितना दूर एग्जाम सेंटर रहता है, मैं जाता हूं आप लोगों का एनालिसिस करवाने के लिए। तो मैं आपसे एक ही रिक्वेस्ट करता हूं मित्रों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों के साथ भी शेयर करें। मैं ऐसी ऐसी इंफॉर्मेशन जो भी एग्जाम्स होगा, मैं हर एग्जाम्स का एनालिसिस आपको सबसे बेहतरीन और सबसे सटीक तरीके से देने का प्रयास करूंगा। तो दोस्तों फिर लास्ट बार यही कहना चाहूंगा, तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और आप भी अगर एचसीएम यानी सीआरपीएफ कांस्टेबल का एग्जाम्स दिया है तो कमेंट्स बॉक्स में ये जरूर करके बताएं कि आपने कितना क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है। मिलते हैं यानी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत।